मुझे उसके आने का इंतज़ार नहीं है, लेकिन बेकार है उसका आना, ये बात सही है। अब तो वो किसी और की होने वाली है, क्योंकि कुछ ही दिनों में उसकी शादी हो जाएगी और सारे सपने टूट जाएंगे। शायद फिर उनसे कभी मुलाकात ना हो पाएगी। उसकी याद तो आएगी, मगर ये ज़िंदगी अब उसके बगैर ही गुजर जाएगी।